નમસ્કાર ધોરણ નવના વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારું હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર સોળમો છે ભારતીય સંસ્કૃતિ મેં ગુરુ શિષ્ય સંબંધ એમનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર જોવાના છીએ સાથે સાથે એક વાત કરી દઈએ કે જો તમારાની પીડીએફ જોઈતી હોય તો એમના માટે એપ્લિકેશનની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપેલી છે ત્યાંથી તમે મેળવી શકો છો અને અન્ય પાઠના સ્વાધ્યય સોલ્યુશનની લિંક પણ તમને ત્યાં મળી જશે तो प्रश्न पहले जो निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए जेमा पहलू प्राचीन काल में भारतीय शिक्षा केंद्र कैसे के थे तो प्राचीन काल में भारतीय शिक्षा केंद्र एक प्रकार के आश्रम अथवा मंदिर जैसे थे बीजू जब रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबल पुरस्कार मिला तब बंगाली लोग कौन सा राग आलापने लगे तो जब रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबल पुरस्कार मिला तब बंगाली लोग अमादे ठाकुर अमादे ठाकुर सपूत राग आलाप ने लगे भगवान रामकृष्ण शिक्षा पाने के लिए क्या करते थे तो भगवान रामकृष्ण परमहंस तक रो रो कर से प्रार्थना करते थे चौथू भगवान ईसा का कौन सा कथन सदा स्मरणीय है तो भगवान ईसा का यह कथन सदा स्मरणीय है कि मेरे अनुयायी मुझसे कहीं अधिक महान है और उनकी जूतिया धोने लायक योग्यता भी मुझ में नहीं है पांच गांधी जी किन है? अच्छे लगते हैं तो गांधी जी उन्हें अच्छे लगते हैं जिनमें गांधी जी बनने की क्षमता है और जो उनका अनुसरण करना चाहते हैं प्रश्न बीजों से निम्नलिखित प्रश्नों के विस्तार से उत्तर लिखिए जमा पहलू यूरोप के प्रभाव के कारण आज गुरु शिष्य संबंधों में क्या अंतर आया है तो प्राचीन भारत में विद्यालय मंदिर के सम्मान माने जाते थे शिक्षा देना एक आध्यात्मिक कार्य था पैसे देकर शिक्षा खरीदी नहीं जाती थी शिष्य पुत्र से अधिक प्रिय होते थे परंतु वर्तमान भारत में शिक्षा व्यवसायिक हो गई है गुरु वेतन भोगी हो गए हैं विद्यार्थी शुल्क देकर शिक्षा प्राप्त करते हैं आज का शिष्य गुरु में परमेश्वर का रूप नहीं देखता इस प्रकार यूरोप के प्रभाव के कारण आज गुरु शिष्य संबंध में जमीन आसमान का अंतर आ गया है बीजू पुजारी जी की शक्ति मूर्ति में कैसे विकसित होने लगी तो पत्थर की मूर्ति को मूर्ति तो जड़ होती है उसमें चेतन चेतना डालने का काम पुजारी करता है मूर्ति की पूजा करने का अर्थ ही उसे चेतनवंत बनाना है पूजा करते समय पुजारी की भावना में जितनी उत्कटता होती है उतनी ही मूर्ति उतनी ही प्रभावशाली होगी पुजारी की भाव पूजा की शक्ति से ही धीरे धीरे मूर्ति में शक्ति विकसित होने लगती है त्रिजु विवेकानंद और रविंद्रनाथ ठाकुर को इस देश में अधिक महत्व कब मिला विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे आरंभ में उन्हें भारत में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त नहीं हुआ था वे जब अमेरिका गए और उन्होंने वहां नाम कमाया तब भारतीयों ने उन्हें सम्मान देना शुरू किया उसी प्रकार रविंद्रनाथ ठाकुर को यहाँ कोई नहीं जानता था उन्हें जब पुरस्कार से सम्मानित किया गया तब बंगाल वासियों ने उन्हें प्रतिभा पहचानी वे बंगाल के नहीं सारे देश के लिए गौरव बन गए इस प्रकार विदेशों में सम्मानित होने पर ही विवेकानंद और रविन्द्रनाथ ठाकुर को इस देश में महत्व मिला प्रश्न त्रन आशय स्पष्ट कीजिए जेमा पहलू सम्मान पाने वालों से सम्मान देने वाले तो सम्मान पाने वाले अपने किसी विशेष गुण के कारण सम्मानित होते हैं जैसे हीरे के गुण की पहचान की जाए तो ही वह बहुमूल्य है यदि पहचान न की जाए तो वह भी एक पत्थर ही है इसी तरह सम्मान पाने वाले की विशेषता को परखा परख लिया जाए पहचान लिया जाए तो ही वे सम्माननीय है नहीं तो वे साधारण मनुष्य ही समझे जाएंगे उसके विशेषता को समझकर उन्हें प्रकाश में लाने लाने वाले लोग ही उनका सम्मान करते हैं इसीलिए सम्मान पाने से भी सम्मान देने वाले अधिक महान होते हैं बीजू से जो गुरु से मार खाते हैं उन्हें भविष्य उज्जवल हो होगा ही पढ़ाई के लिए विद्यार्थी का ध्यान पढ़ाई में होना जरूरी है गुरु पढ़ा रहा है और विद्यार्थी का ध्यान कहीं और है तो वह जो पढ़ा पढ़ाया जा रहा है उसे ग्रहण नहीं कर सकता गुरु के मार्ग से विद्यार्थी का ध्यान पढ़ाई में लग जाता है इस तरह जब वह एकाग्र होकर पढ़ता है तो उसे सचमुच ज्ञान प्राप्ति होती है उसकी बुद्धि का विकास होता है और उसमें योग्यता आती है ऐसा होने पर ही उसका भविष्य उज्जवल होने में संदेह नहीं रहता પ્રશ્ન ચાર સૂચના કે અનુસાર કાલ પરિવર્તન કીજે તો પહેલું જે છે એમાં ભવિષ્ય ભૂતકાળ લાવવાનો છે તો હમ આપણે શિષ્યો છે કમ પ્રમુખ રહે ત્રીજું છે એમાં સામાન્ય ભૂતકાળ લાવવાનો છે તો ઉપનિષદો મેં આચાર્યોને કહા प्रश्न पांच महावरों का अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कीजिए ताकते रहना आश्चर्य से देखते रहना मेरे हाथ में ट्रॉफी देखकर पिताजी मुझे ताकते रह गए बीजू पसीने की कमाई कठिन परिश्रम का फल इंजीनियरिंग की यह डिग्री मेरे पसीने की कमाई है रंग जाना तो गहरा प्रभाव पड़ना वाक्य बन से विदेश में रहकर में रहकर वे वही के रंग में रंग गई વિરુદ્ધાર્થી શબ્દ લખવાના છે અથવા તો વિલોમ શબ્દ પણ કહી શકો રોગી તો નિરોગી અસહાય તો સહાય વૃદ્ધ તો યુવા તો મિત્રો આ હતું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ આપણા સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન ફરી મળીશું આવા જ એક નવા સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સાથે ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત